ध्रूब एवं शशी दोनों प्रणे सूत्र में बंधने जा रहे हैं और उससे पहले सगाई एवं रिंग सेरमनी का प्रोग्राम चल रहा है। ध्रूब के ममी पापा, भाई, नाना नानी, मामा मामी, अंकल आंटी, दोस्त दोनों के लिए अपनी भावनाएं व्यक्त कर रहे हैं। मैंने अपनी अल्प बुद्धी से शब्दों को लेखनी के माध्यम से टिशू पेपर पर कविता के रूप में उकेरने का प्रयास किया ह कविता का शीशक एंगेजमेंट ओफ ध्रूब एंड शशी इश्वर की कृपा से आज हो रहा यह कार्या, मंत्र उचारन से प्रारंब किया, पंड़ जी ने सगाई कार्या बहुत दिनों के बाद है शुब घड़ी आई, दुरूब एवं शशी की हो रही है सगाई यह केवल दो बच्चों का मिलन नहीं है, दो परिवारों के संबंधों की जुड़ती नई कड़ी है दुरूब है बड़ा खुश, दुरूब है बड़ा खुश, नए मम्मी पापा पाकर, शशी भी कम खुश नहीं, राजकुमार सावर पाकर, राजकुमार सावर पाकर सगाई कार पूर्ण हो, रिंग सेरेमनी आई, दोनों ने एक दूसरे को अंगूठी पहनाई सभी कारे हिंदू रीती रिवास से पून हुए फूलों की बारिश कर लड़की के माता पिता भाव विभोर हुए लड़की के माता पिता खुशो उपहार दे रहे हैं पर मा की आँख छलक रही बेटी आज पराई हो रही है बहुत दिनों के बाद ये शुब घड़ी ये आई दुरूब एवं शशी की हो रही है सगाई विदेश में बैठा छोटा भाई शितिश भाई की दूला बनने की कल्पना कर कह रहा है मैं छोटा भाई मैं छोटा भाई नहीं फूला समाता मेरा भाई बनने जा रहा दूला राजा घर में धीरे धीरे बजने लगी है शेहनाई धूम धाम की रात जो है आई तेरे कारण इस आंगन में जूमेंगे बाराती और सजेगी बारात तेरे कारण इस आंगन में जूमेंगे बाराती और सजेगी बारात तुझे मुबारक हो मेरे भाई जिंदिगी की है नई शुरुआत अम मैं तेरी नहीं सुनूँगा अम मैं तेरी नहीं सुनूँगा देवर बन इटलाओंगा नई भावी से खूब अपने नखरे उठवाओंगा नाना नानी मामा मामी अंकल आंटे दोस्त खुश हो कह रहे हैं सम मिलकर जिंदिगी में हमसफर का अर्थ एवम है तू समझा रहे हैं शुरू हो रहा है तुम्हारी जिंदिगी का एक नया सफर जीवन में आ रहा है तुम्हारे एक नया हमसफर हम भी भहुत खुश हुए पाकर ये अच्छी ख़वर शुब कामनाओं से भरा हो तुमको सगाई का ये सुअवसर बहुत दिनों के बाद ये शुब घड़ी है आई दुरूब एवम शशी की हो रही है सगाई पिता संजीव आशीरवाद देते बोल रहे हैं भाबनाओं के सागर में गोते लगा रहे हैं अब तुम दोनों मिलकर एक नया संसार बसाओगे चांद सितारों को पीछे छोड़ आगे निकल जाओगे एक दूसरे से प्यार का वादा निभाओगे उम्र भर यूँ ही रिष्टों की डोर में बंधे पाओगे मा मधु बहु को जिम्मेदारी बता आशीरवाद दे रही हैं अपनी भाबनाओं को शब्दों की सुन्दर माला में पिरो बोल रही हैं शशी इस घर की बड़ी बहु बनेगी अपनी जिम्मेदारी अच्छे से पूर्ण करेगी परिवार रूपी बगिया में सुन्दर नए फूल खिलाएगी घर आंगन को बच्चों की किलकारी से महकाएगी चहकाएगी वंश ब्रद्धी कर उसको आगे बढ़ाएगी साथ में मा बनने का गौरब भी पाएगी वर्षों बाद तुम्हारा प्यार तुमको मिलने जा रहा है खुशियों से भनने नया संसार आ रहा है बहुत दिनों के बाद ये शुब घड़िये आई इश्वर की कृपा से आज हो रहा यह कारे मंत्र उच्चारण से प्रारंभ किया पंडित जीने सगाई कारे बहुत दिनों के बाद ये शुब घड़िये आई शशियों दुब की हो रही है सगाई हो रही है सगाई शुब कामनाओं के साथ